जो चोर रोज गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का कचुम्बर बनेगा। पर इतने सारे गाड़ियों में से पता कैसे चलेगा कि कौन सी गाड़ी चोर ले जा रहा है? आओ देखते हैं वो कौन सी गाड़ी है। मुझे लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले मेरे बेटे, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। जो भी इस बार परीक्षा में अच्छे रिजल्ट करना चाहते हैं, मैं उन सब की मनोकामनाएं पूरी कर दूंगा। लेकिन मेरी भी आपको एक काम करना पड़ेगा। इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना पड़ेगा। और बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ जरूर से लिख देना। भाई भाई भाई, इसका तो कचुम्बर बन गया।